हेलो एवरीवन, आपका हमारे रोजगार चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपनी वेबसाइट पे एक नोटिस जारी किया है। आयोग काफ़ी स्मार्टली काम कर रहा है, काफ़ी तेज़ी से स्मार्ट काम कर रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं डेली नोटिस जारी हो रहे हैं किसी न किसी संबंध में। वो बात अलग है कि नई वैकेंसी अभी नहीं आ रही हैं, लेकिन उसके संबंध में कैलेंडर जारी हो चुका है। जैसे कि आर ओ की भर्ती हुई 2021 की, वो भी आएगी। एक अगस्त को उसका पेपर है 2021 को प्री का। तो आप कैलेंडर एक बार पे जरूर देख लें क्योंकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया है। हाँ, तो अब बात करते हैं हम उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यानी यूपीपीएससी की तरफ से जारी एक नोटिस के बारे में। तो नोटिस शुरू करने से या वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। वहीं इंस्टाग्राम के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे हम डेली क्वेश्चंस और नोट्स डालते हैं, तो आपको जो भी मटेरियल चाहिए आपको या सिलेबस चाहिए किसी भी वैकेंसी से जुड़ा हुआ, तो वो हम आपको प्रोवाइड करा देंगे पीडीएफ में। तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करें। इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये आर 2016 संबंधित है और ये 29 जनवरी को अभी ही जारी हुआ है। तो इसमें लिखा है कि समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी आदि सामान्य चयन या विशेष चयन परीक्षा 2016 में सहायक समीक्षा अधिकारी पद हेतु प्रारंभिक परीक्षा के आधार पर मुख्य परीक्षा में सम्मिलित अभ्यर्थियों को ईडी द्वारा सूचित किया जाता है कि सहायक समीक्षा अधिकारी यानी ए आर ओ की बात चल रही है यहाँ पर। ए.आर.ओ. हेतु कंप्यूटर पर हिंदी टंकण यानी हिंदी टाइपिंग की परीक्षा 23, 24 व 25 फरवरी को 2021 में प्रयागराज जनपद में आयोजित की जाएगी। यानी कि आपका ए आर ओ 2016 का जो हिंदी टाइपिंग है वो आपकी डेट आ चुकी है उसकी 2016 की, याद रहे। इसको वही अभ्यर्थी दे सकते हैं हिंदी टाइपिंग के जो मुख्य परीक्षा में सफल है, यानी मेंस एग्ज़ाम जो अभ्यर्थी सफल हो वही दे सकते हैं। तो ये आपकी डेट है 23 है, 24 है एंड 25 फरवरी, ठीक है। और ये सिर्फ प्रयागराज में ही होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं उक्त कंप्यूटर पर आयोजित की जाने वाली टंकण दक्षता परीक्षा हिंदी कंप्यूटर टंकण सिर्फ कृति देव 010 फ़ॉन्ट पे ही होगी। तो आप देख सकते हैं ये फ़ॉन्ट भी काफ़ी अभ्यर्थी परेशान रहते हैं कि किस फ़ॉन्ट पे होगी, किस टाइपिंग हमारी जो होगी किस फ़ॉन्ट पे। तो यहाँ आयोग ने बता दिया है कि कृति देव 010 पे होगी। वहीं लिखा है पर संपन्न कराई जाएगी। कंप्यूटर में हिंदी टंकण परीक्षा की अवधि सिर्फ 5 मिनट होगी। जो अभ्यर्थी हिंदी टंकण परीक्षा में सफल होंगे तथा प्रश्नगत पद की अनिवार्य अर्हता धारित करते होंगे, केवल उन्हीं के सहायक समीक्षा अधिकारी पद हेतु दी गई अधिमान्यता पर विचार किया जाएगा, अन्यथा उनके द्वारा उक्त पद हेतु दी गई अधिमान्यता निरस्त कर दी जाएगी। जैसे कि मान लीजिए ए.आर.ओ. के लिए जो भी एलिजिबिलिटी दी गई थी नोटिफिकेशन में वही मान्य होगी, या आप कुछ और हो, ये आपका मेंस भी क्लियर हो चुका हो या आपका टाइपिंग भी क्लियर हो चुकी हो, लेकिन आपके अगर ए.आर.ओ. की एलिजिबिलिटी मैच नहीं कर रही होगी तो वो आपको नहीं लेंगे। तो यहाँ अब आयोग ने साफ बोल दिया है। वहीं ये एक ज़रूरी और नोटिस है कि आयोग ने कहा है कि इसका जो ई प्रवेश पत्र है वो अभी जारी नहीं हुआ है, वो आपको वेबसाइट पे ही मिल जाएगा। उसके बारे में आयोग बाद में सूचना देगा एक नोटिस के थ्रू अपनी ही वेबसाइट पे। तो अभी ई प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं किए जा सकते, अपलोड नहीं किए हैं। ई प्रवेश पत्र यानी कि एडमिट कार्ड अभी अपलोड नहीं किए हैं, सिर्फ तारीख दी है हिंदी टंकण यानी कि हिंदी टाइपिंग की ए.आर.ओ. के लिए 2016 की 23, 24 व 25 फरवरी 2021। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा इस नोटिस का। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और अपने स्टडी ग्रुप में भी इस चैनल को जरूर शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।